जय हिंद, नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। स्वागत है सभी का अनुष्का अकेडमी मोदीपुर यूट्यूब चैनल पे। मैं आपका साथी आरजे आर्ट लेके हाजिर हूँ आप सभी के बीच में बहुत सारी अपडेट, जिसके अंदर सबसे पहले देखने वाले आप सभी के लिए सूचना सहायक भर्ती के बारे में। सूचना सहायक भर्ती जो आप सभी के पता है कि आपका इसके अंदर एग्जाम हो चुका है, रिजल्ट आ चुका है, अब इसके अंदर आपका फाइनल टाइपिंग होना बाकी है। तो इसके अंदर कितने नंबर की टाइपिंग होती है, अपना टाइपिंग का एक्सपीरियंस कैसे बढ़ा सकते हैं, कितने टाइम में बढ़ जाता है, और इसके अंदर तमाम ऐसी जानकारी देखने वाले हैं। इसके साथ साथ ये देखने वाले हैं कि आपका शेड्यूल जारी कर दिया गया है, कितने दिन बाद आपका जो आपका टाइपिंग स्टार्ट हो जाएगा और कितने दिन ये टाइपिंग एग्जाम चलेगा। तो इसके अंदर कौन कौन टाइपिंग एग्जाम देंगे, कितने कट ऑफ गई है, जिसके अंदर टाइपिंग के बाद कितनी कट ऑफ बढ़ेगी, ये सारी बातें कवर करने वाले हैं। आप चैनल जरूर सब्सक्राइब करिएगा। ये टाइपिंग के लिए जो जानकारी है, ये ऑफिशियली नोटिस जारी हो चुका है आरएसएसबी बोर्ड की ओर से। जिस बोर्ड की ओर से नोटिस जारी हुआ, ये नोटिस आप सभी को टेलीग्राम के ऊपर मिल जाएगा। टेलीग्राम का लिंक हम डिस्क्रिप्शन दे रहे हैं, अनुष्का अकेडमी उदयपुर नाम से टेलीग्राम है, जिसके अंदर आपको मिल जाएगा। तो अब इसके अंदर देखते हैं, सबसे पहले आप सभी के लिए सूचना सहायक का टाइपिंग टेस्ट शेड्यूल जारी, जिसके अंदर आपका कब होगा वो भी चीज देखना है, और कितना स्पीड जरूरी है इसके अंदर वो भी चीजें इसके अंदर कवर करने वाले हैं। आप चैनल जरूर सब्सक्राइब करें और आगे बढ़ते हैं। देख सकते हैं आप सभी के बीच में, ये सबसे पहले मैं आपको दिखाना चाहूंगा कि आप सभी को पता है राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड की ओर से ये एग्जाम करवाया गया है, जिसके अंदर जो सूचना सहायक भर्ती है 2023 के अंदर आई थी, 2024 के अंदर जो एग्जाम हुआ है, उस एग्जाम होने के बाद आपके लिए रिजल्ट जो जारी हुआ है वो आपका 1/7/2024 को जो रिटर्न एग्जाम हुआ है उसका रिजल्ट जारी हुआ है। रिटर्न एग्जाम के अंदर जो पास हुए कैंडिडेट, उनकी एक लिस्ट जारी की गई कि इतने सारे विद्यार्थी हैं, इनको हम पास कर रहे हैं, और इस विद्यार्थियों की यहाँ पे जो पास करने के बाद टाइपिंग टेस्ट की जाएगी। तो आप सबको पता है इसके अंदर 3415 कुल पद थे। इस पदों पर जो भर्ती करवाई गई थी सूचना सहायक, जो इंफॉर्मेटिक जो आपका असिस्टेंट है, इसके लिए। तो ये क्षेत्र देख सकते हैं, आप सभी को पता है कि ये जो भर्ती हुई थी, इस भर्ती के अंदर जो 3415 पद थे, इस पे एग्जाम जो कंडक्ट करवाया गया था, उस एग्जाम के बाद ये आपकी नोटिफिकेशन की बात करो 16 तारीख पहला महीना 2023, मतलब आज से करीबन 1.5 से 2 साल पहले ये भर्ती आई थी। और इसके अंदर परीक्षा का आयोजन 21/1/2024 को एग्जाम करवाया गया था। इस एग्जाम के बाद जो परीक्षार्थियों की लिस्ट ये जारी की गई है, जिसके अंदर गैर अनुसूचित क्षेत्र जो नॉन टीएसपी क्षेत्र के हैं, उनकी रोल लिस्ट जारी की गई है, जिसके अंदर स्पष्ट लिखा है परीक्षा के भाग द्वितीय, जिसके अंदर जो आपकी टाइपिंग के लिए इसके अंदर पास किए गए हैं, इन अभ्यर्थियों की भाग द्वितीय के अंदर पास किए गए हैं, और इसके अंदर आयोजन नहीं किया जाएगा, इसके लिए पृथक से सूचित किया जाएगा। सूचीबद्ध अभ्यर्थियों को रोल नंबर, कट ऑफ मार्क्स, विषयवार, भागवार इसके अंदर दे रखा है, वो आप देख सकते हैं। तो अब इसके अंदर अपनी कट ऑफ चीज देखते हैं। तो ये जो 3415 है, इसके 10 गुना विद्यार्थी इसके अंदर लगभग पास किए गए हैं, और इसके अंदर आप शामिल हुए हैं। और ये आपका सूचना सहायक एग्जाम के लिए जो आपका टाइपिंग के लिए नोटिस जारी हुआ है, ये नोटिस आपको इस टेलीग्राम के ऊपर मिल जाएगा, अनुष्का अकेडमी के टेलीग्राम जो चैनल है उसके ऊपर मिल जाएगा। ठीक है, इस नोटिस में आप देख सकते हैं स्पष्ट तौर पे लिखा हुआ है कि आप इसके अंदर देखिएगा दिनांक 16/1/2023 को जो एग्जाम नोटिफिकेशन निकला था, इस नोटिफिकेशन के बाद 21/1/2024 को परीक्षा आयोजित करवाई गई थी, उसके बाद उसका रिजल्ट निकाला गया था। और इसके अंदर जो आप देख सकते हैं सीधी भर्ती द्वितीय कंप्यूटर जो आपकी है, इसके अंदर जो आपका 27 से लेके 29 तारीख तक, 27, 28, 29 3 दिन जो आपके टाइपिंग टेस्ट इसके अंदर चलने वाले हैं, जिसके अंदर सूचना सहायक सीधी भर्ती 2023 जो आपके फेज 2 है, इसके अंदर होने वाला है, जिसके अंदर 27/8/2024 से 29/8/2024 तक मंगलवार से शुक्रवार तक एग्जाम होने वाला है। फर्स्ट पारी, सेकंड पारी इसके अंदर होगा, और इसके अंदर परीक्षा का समय जो सुबह 10 बजे से लेके 12 बजे तक, और दोपहर का 3 बजे से लेके 5 बजे तक इसके अंदर रहने वाला है। 2 घंटे का इसके अंदर समय दिया जाएगा। बाकी इसके अंदर जो आपको टाइम मिलेगा, जो आपका टेस्ट में टाइम मिलेगा, वो टाइम ही रहेगा। हिंदी की टाइपिंग के लिए आपको
15 मिनट का समय दिया जाएगा, जिसके अंदर 20 सही शब्द प्रति मिनट आपको लिखना है। 1 मिनट में आप 20 शब्द सही लिखते हैं तभी आप इसके अंदर पास माने जाएंगे। और इंग्लिश के अंदर आप इसके अंदर 15 मिनट में 20 सही शब्द लिखते हैं तो इसके अंदर पास माने जाएंगे। तो ये आपका क्राइटेरिया रहेगा मिनिमम। प्रथम भाग में हिंदी भाषा में जो गति परीक्षण, द्वितीय भाषा में अंग्रेजी भाषा टंगन जो परीक्षा ली जाएगी और इसके अंदर 5 मिनट का अंतराल रहेगा। तो इसके अंदर पहली आपकी टाइपिंग हिंदी की हो जाएगी, उसके 5 मिनट गैप देने के बाद इंग्लिश की हो जाएगी। इस टाइप से आपकी टाइपिंग परीक्षा ले ली जाएगी। परीक्षार्थी को ई प्रवेश पत्र है जो आपकी RSMSSB ऑफिशियल जो वेबसाइट है, इस वेबसाइट के माध्यम से आप डाउनलोड कर सकते हैं या फिर आप SSOID के माध्यम से डाउनलोड कर सकते हैं। इसके अंदर स्पष्ट लिख रखा है। या फिर आप इसके अंदर requirement.rajasthan.gov.in ऑफिशियल वेबसाइट है, इसके माध्यम से आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो इसके अंदर रिक्वायरमेंट ऑफिशियल वेबसाइट पे जाते हैं तो यहाँ पे आपको एक कोने के अंदर ऐसे टाइप का एडमिट कार्ड का ऑप्शन मिलेगा, उसके ऊपर क्लिक करेंगे। वहां पे आपको एप्लीकेशन नंबर डालना है, डेट ऑफ बर्थ डालना है और सबमिट करना है। तो उसके अंदर आपको एडमिट कार्ड शो हो जाएगा और एडमिट कार्ड 3 से 4 दिन पहले आएगा। तो अब 27 तारीख को जिनका एग्जाम होगा उनका मान के चलिए उनका मान के चलिए 22 या 23 तारीख को, 22 या 23 तारीख कल या परसों तक आपका एडमिट कार्ड आ जाएगा। तो आप एडमिट कार्ड निकाल लीजिएगा। मेरी परीक्षा के लिए महत्वपूर्ण निर्देश क्या है वो भी देख लीजिएगा। इस परीक्षा की विशिष्ट संख्या जो आप इसके अंदर दे रखी है और 25/7 को द्वारा परीक्षार्थियों को विस्तृत दिशा निर्देश बोर्ड की वेबसाइट पर उपलब्ध हो जाएगी और 25 तारीख को दिशा निर्देश है वो और उपलब्ध हो जाएगी। आवेदक को सुनिश्चित कर लें कि बोर्ड कार्यालय की उक्त विज्ञप्ति के अनुसार निर्धारित पात्रता एवं शैक्षणिक योग्यता रखते हैं। जो शैक्षणिक योग्यता वगैरह आपको पता ही, आप पास हुए तभी इसमें जा रहे हैं। रेल, बस, छत या पायदान पर बैठकर खड़े होकर यात्रा नहीं करनी है। परीक्षा केंद्र पर यात्रा के दौरान अनुशासन बनाए रखना है, अन्यथा आपका विरुद्ध आपराधिक जो आपका प्रकरण दर्ज होने के पर आपकी परीक्षा निस्तारण कर दी जाएगी। और इसके अंदर अभ्यर्थी परीक्षा केंद्र पर निर्धारित समय से 2 घंटे पूर्व आपको पहुंच जाना है, उपस्थिति देना है। तलाशी में उपरांत आप समय पर परीक्षा कक्ष में नियमित स्थान पर बैठ सके और इसके अंदर परीक्षा प्रारंभ होने से नियमित समय 1 घंटे पहले आपको पहुंचना है। बाकी आपकी विज्ञप्ति आपको उसके अंदर मिल जाएगी, उससे में आप पढ़ लेना। तब इसके अंदर ये चीजें आपने देख ली, आपको पता चल गया कि टाइपिंग टेस्ट अब होने वाला है, इस दिन होगा, ये होगा, तमाम होगा। तब इसके अंदर आपकी एक मन में शंका ये रह होगी कि इसके अंदर कट ऑफ कितनी बढ़ सकती है, कि आपकी इसके अंदर फाइनल कट ऑफ क्या जा सकती है। तो अब इसके अंदर मैं आपको बताना चाहूंगा कि ये जितने भी विद्यार्थी जो पास हुए हैं उनकी कट ऑफ के अंदर रोल नंबर जो आपके सामने हैं। अब इन रोल नंबरों के अंदर आप शामिल हैं तो आप इसके अंदर टाइपिंग दे पा रहे हैं। तो अब टाइपिंग के लिए आपकी जो कट ऑफ रही है वो जनरल कैटेगरी की यहाँ पे देख सकते हो 73 गई है, और जनरल EWS की बात करूँ 67 गई है, SC की बात करूँ यहाँ पे 64 गई है, ST की बात करूँ तो यहाँ पे 58 गई है, और OBC की बात करूँ तो यहाँ पे OBC की बात करूँ तो यहाँ पे आपकी 72 गई है। उसके बाद MBC की बात करूँ तो 62 गई है, शहरिया जनजाति की 43 गई है। इस टाइप से बाकी कैटेगरी के जो आपके विकलांग वगैरह उनके लिए ये कैटेगरी रही है। तो अब इसके अंदर आप मान के चलिए, इसके अंदर आप ये मान के चलिए जो 4 से 5 नंबर तो और इसके अंदर इम्प्रूव होगा ही होगा। इतने विद्यार्थियों को कम करने के लिए, जो सीटें भरने के लिए जो कैंडिडेट चाहिए उनके अंदर ये 73 की जगह आप 5 नंबर और मान लीजिए, बढ़ा दीजिए, तो 73 की जगह आप 5 नंबर ऐड करते हैं तो इसके अंदर 78 तो चली जाएगी। अब इससे आपकी किसी की ज्यादा है तो वो आप अपना सपना साकार कर सकता है। इसके बाद आप टाइपिंग के अंदर पास होते हैं या नहीं होते हैं वो भी आप पे मैटर करता है। देखो बहुत सारे विद्यार्थी जो पढ़ने वाले हैं वो टाइपिंग के अंदर पास नहीं हो पाते। तो अब इसके अंदर रिजल्ट आए हुए काफी टाइम हो गया, आपको पता है रिजल्ट आए हुए इसके अंदर काफी टाइम हो गया। तो इसके अंदर आप देख सकते हो स्पष्ट इस नोटिस के अंदर लिखा हुआ होगा, कहीं रिजल्ट का डेट भी शायद लिखा होगा। 21/7 को ये रिजल्ट कहीं ना कहीं ये रहा 1/7 को रिजल्ट आया था। 1/7 को रिजल्ट आया था, आज आपकी 21/8 है, तो आपको मान के चलिए 1.5 महीना टाइम मिल गया। 9 दिन ये हो गए, 21 दिन ये हो गए और 1 महीना वो हो गया, 50 दिन का टाइमिंग हो गया। ठीक है, तो आपको 50 दिन का टाइमिंग मिला है। अब 50 दिन के अंदर
टाइपिंग सीखने वाला बंदा 50 दिन में अच्छी टाइपिंग सीख सकता है। अच्छी प्रैक्टिस करे, डेली के 5 से 6 घंटे कोई बंदा टाइपिंग को देता है, जिसको बेसिक कंप्यूटर नॉलेज है, वो 50 दिन में टाइपिंग की स्पीड आराम से 40 से 45 ला सकता है। 40 से 45 स्पीड ला सकता है आराम से। तो अब इसके अंदर तो 15 से 20 की स्पीड चाहिए, इसके अंदर तो 20 की स्पीड चाहिए, ज़्यादा स्पीड नहीं है। आराम से इसके अंदर पास कर पाओगे, कोई टेंशन नहीं लेना है। अब इसके अंदर मेरिट जो बढ़ेगी इसकी वजह से बढ़ेगी। मान के चलिए ये जो कैंडिडेट पास हुए हैं इन सीटों पे 3415 सीटों के लिए, जैसे मान लीजिए कितने भी पास हो उसको छोड़ो, इनमें से जितने भी पास हुए हैं उनके 30% विद्यार्थी तो टाइपिंग के अंदर फेल हो जाएंगे। उसके बाद जो कैंडिडेट बचेगा उनकी ये मेरिट कुछ बढ़ेगी, जिसकी मदद से जो बढ़ेगी वो मैंने आपको बता दी। तो अब आपका इसके अंदर इस कट ऑफ से कितने ज्यादा नंबर आ रहे हैं, प्लस टाइपिंग के अंदर कैसा स्कोर करते हैं आप, टाइपिंग पास कर पाते हैं नहीं कर पाते, वो रहेगा। तो ये चीज है। अब उम्मीद करता हूं आपकी सारी चीजें समझ में आ गई होगी, कोई भी डाउट नहीं रहा होगा। हम मिलेंगे किसी नए सेशन के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।